अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। 2 दिन से मेरा व्लॉग नहीं आया, ज़रा डाउन डाउन सा फील कर रही थी, इसलिए मूड ही नहीं हो रहा था कि क्या बनाऊँ क्या ना बनाऊँ, समझ ही नहीं आ रही थी कुछ। इसीलिए आज मैंने सोचा कि मेरी फैमिली ने भी काफ़ी पुश किया कि बनाओ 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 व्लॉग बनाओ व्लॉग बनाओ बनाओ। मैं कहा चलो ठीक है, आज फिर हम बना लेते हैं। अभी मैंने मैंगो कट किया है, हम मैंगो पार्टी करते हैं। साथ में मेरे पास 2 पार्सल्स रिसीव हुए थे मैंने ये दराज से ऑर्डर की थी कुछ चीज़ें व्लॉगिंग की, सेल्फ़ी स्टिक वगैरह। सो इसको हम अनबॉक्स करते हैं और देखते हैं हमारे पास क्या आया है। सो लेट्स गो। मैंगो पार्टी करने के बाद मैंने सोचा था कि पार्सल्स को अनबॉक्स करूँगी, लेकिन अम्मी ने कहा कि पहले हम पार्क चले जाते हैं इसको लेके, तो फिर उसके बाद आके तुम करती रहना पार्सल अनबॉक्स वगैरह जो मर्जी। और चलो फिर ठीक है, फिर हम जल्दी से जाते हैं, जाके हम शूज़ लेते हैं, अपने शूज़ पहनते हैं और फिर हम निकलते हैं पार्क के लिए। आपको मैं पार्क जाके दिखाऊँगी। इधर का पार्क अच्छा बना हुआ है, मैकडॉनल्ड्स वगैरह के साथ है। हम चलते हैं ना। चलो जी, हम फाइनली पार्क पहुंच गए हैं। ये पार्क है हमारा। देखिए सनसेट का व्यू बहुत अच्छा आ रहा है। सारा नीचे पानी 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 है। वाह ये इनने बनाया हुआ डूंगी ग्राउंड सा करके। ट्रैक तो इसका बहुत अच्छा ज़बरदस्त है, लेकिन बारिशों की वजह से यहाँ पे पानी बहुत इकट्ठा हो जाता है, तो ये सिस्टम बिल्कुल भी सही नहीं है इनका। ऐसे लग रहा है पूरा स्विमिंग पूल ही बना हुआ था। चलो आए हम आगे जाके देखते हैं क्या है इसमें। मुझे एक बहुत ज़बरदस्त सा ये कोई होटल नज़र आया है, BRGR के नाम से। ट्रेन में बना हुआ है पूरा बाहर से। मैम देखते हैं इसको कैसा लग रहा है। अगर आप भी मेरी तरह क्यूरियस हो रहे हैं कि चेक करना चाहते हैं कि कैसा है अंदर से, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएगा। फिर हम इसका अंदर से भी जाके पूरा टूर करेंगे और इसको ट्राई भी करेंगे कि इसका बर्गर वगैरह कैसा है कैसा नहीं है। पूरा ये अच्छा डिफरेंट सा स्टाइल बना हुआ है। साथ ही इन्हें सिटिंग भी बनाई हुई है ये ट्रेन वाले होटल की। किसी दिन आएंगे इसका हम फुल टूर करने के लिए। वॉक हो गई थी मेरी। अब आपको पता है वॉक के बाद फिर वो जो मैकडॉनल्ड्स और साथ में तो बच्चे तो ज़िद करते ही हैं कि उसके प्ले एरिया जाना है जाना है जाना है। वो वैसे वहाँ जाके कुछ खाती नहीं है, उसको नहीं मीठा वगैरह भी नहीं पसंद, आइसक्रीम भी नहीं पसंद। उसको बस होता है कि वहाँ पे जाके हम प्ले एरिया में जाके खेलें। सो वो अंदर जा चुकी है उधर प्ले एरिया खेलने के लिए। उसके बाद हम चलते हैं अंदर और जाके देखते हैं हम क्या करेंगे जब तक वो खेलती है।
काफ़ी लोग यहाँ पे आ रहे थे मैकफ्लूरी खाते हुए, उसकी कोई ऑफ़र चली हुई है, 200 की है। और इनका नया कोई शेक भी आया है, तो सोचते हैं उसको ट्राई करते हैं और आपको रिव्यू देते हैं कि वो कैसा है कैसा नहीं है। सो लेट्स गो। चलें जी, हमारा ऑर्डर आ चुका है। इसमें हमारे पास आई है मैकफ्लूरी। पहले अच्छा वाला इसका होता था पैकिंग, अब तो बिल्कुल ही नहीं गत्ते के उसमें कर दी हुई है। इसको हम टेस्ट करेंगे कैसी है। और ये है इनका नया शेक जो है, इसको हम ट्राई करते हैं और फिर बताते हैं कि कैसा है कैसा नहीं। मैंने ये ट्राई किया, मुझे कोई इतना ख़ास नहीं लगा। इसमें कोई ब्लूबेरी टाइप का टेस्ट है, बबल का। मुझे ब्लूबेरी नहीं पसंद, लेकिन जिनको ब्लूबेरी पसंद है उनको शायद ये पसंद आएगा। तो अगर आपको ब्लूबेरी का टेस्ट पसंद है तो आप ये ट्राई करेगा, उससे यहाँ से ये अच्छा है। लेकिन मुझे ये कोई इतना ख़ास नहीं लगा। मुझे मेरी आइसक्रीम ही अच्छी लगी है। मैं ये आइसक्रीम को एंजॉय करती हूँ और फिर आपसे मिलती हूँ थोड़ी देर बाद। चलें जी, वॉक वगैरह हम कर रहे थे, मैकडॉनल्ड्स वगैरह से भी हो है। मैंने अम्मी से कहा कि पहले मैं जाके अपने पार्सल्स खोलूँगी, इनकी अनबॉक्सिंग करते हैं, चेक करते हैं हमें क्या रिसीव हुआ है क्या नहीं, और फिर मैं आपको भी दिखाती हूँ कि इसमें क्या आया है क्या नहीं। ये आई है एक अदर ट्राईपॉड। इसको भी हम ओपन करते हैं, सेट करते हैं, फिर इसमें आपके मैं वीडियोस वगैरह बना के तो मैं आपके साथ शेयर किया करूँगी। इसको चेक करते हैं, फिर मैं आपको इसका रिव्यू दूँगी। ये हमारी सारी चीज़ें जो मैंने ऑर्डर की थी। इसमें ये माइक है, वायरलेस माइक है, हेडफोन्स मैंने मंगवाए थे ब्लूटूथ वाले, और ये दूसरे हेडफोन्स हैं, लेकिन ये मेरा ख्याल है मुझे नहीं यूज़ होंगे क्योंकि मेरे मोबाइल पे लगते नहीं हैं ये वाला। दूसरा हमारे पास ये आ गया है ट्राईपॉड। इन सब चीज़ों को मैं सेट करूँगी, एक दफ़ा चेक करेंगे ऑन करके, तो फिर मैं आपको बताती हूँ कि कैसे हैं कैसे नहीं है। अगर ये अच्छा है, वर्थ इट हो, तो मैं अपनी पोस्ट में ज़रूर इसकी लिंक भेजूँगी ताकि आप लोग भी इसमें से ऑर्डर कर सकें। दराज की कभी चीज़ें बहुत अच्छी आ जाती हैं, कभी नहीं अच्छी आती, तो लेट्स सी ये आप कैसी आती हैं कैसी नहीं आती। ये पार्सल वगैरह हमने खोल लिए थे। उसके बाद अम्मी ने कहा कि बहुत देर हो जाती है, फिर खाना हज़म नहीं होता, तो तंदूर से रोटियां आ गई हैं, तो जल्दी से खाना ले आओ। लेकिन रोटियां वो ऐसे मुझे पसंद नहीं आती, तो इसलिए मैंने सोचा घी लगा के तो इसको गर्म करते हैं और फिर हम इसको खाना ले। चलें जी, खाना वगैरह खा के तो फिर मैं ऊपर आई थी ज़रा लॉक वगैरह देखने के लिए। अम्मी ने कहा था एक दफ़ा सारे टेरेस वगैरह के लॉक वगैरह देख लो। फिर मैंने सोचा चले आए आपको इसे एक रूम की टूर कराते हैं। ये बेबी रूम है, दोनों बेबीज़ का मेरे भाई की दोनों बेटियां हैं, उनका रूम डिज़ाइन किया था, तो मैंने सोचा चले यहाँ पे आपको आज इसका टूर करा देते हैं। दोनों माशाल्लाह से गर्ल्स हैं, तो हमने इसको ज़रा पिंक थीम में टच दिया है। बेड इसका एक सिंगल बेड ही लिया है कि पिंक कलर का ये बेड है, क्योंकि दूसरी बहुत छोटी है तो वो अभी ऊपर इधर रूम में नहीं होती। बेसिकली ज़्यादा ये इनका प्लेइंग रूम है, सोते नहीं हैं अकेले, छोटे हैं दोनों। कर्टन्स वो हमने इसके साथ मैच किया, पिंक कलर के कर्टन्स करवाए थे इसके। अभी तो ये ओपन हुए में वेलवेट फैब्रिक में है, बहुत ही अच्छा है इसका फैब्रिक है वेलवेट।
फिर ये इनके थोड़े से कोई टॉयज़ वगैरह पड़े हुए हैं, इधर जाके खेलते खूलते हैं। कबर्ड में भी सारे इन्हें वार्डरोब में टॉयज़ ही रखे हुए हैं। दोनों चेयर्स हैं, इनका भी फैब्रिक पिंक करने का सोच रहे थे, भाभी ने कहा था कि पिंक करना है। कपड़ा ले आए हैं, अब देख रहे हैं किस दिन आता है पोशिश वाला, तो फिर हम उसे पिंक कराएंगे। ये पिंक सा क्यूट सा टेडी बेयर है, बेचारे की एक आँख ही चली गई है। तो चलें कि हो गया हमारा किचन सेट है। बच्चों ने टॉयज़ का तो वैसे हशारी किया हुआ है। फिर ये छोटा सा इनका टेबल है, चेयर वगैरह जहाँ पे बैठ के कलरिंग वगैरह कर लेते हैं। इनने ये पेंटिंग्स बनाई थी। ये जाते रहते हैं छोटे मोटे इवेंट्स वगैरह पे जो मदर टॉडलर के होते हैं, तो भाभी के साथ जाके तो इनने ये एक्टिविटीज़ की थी। ये एक योगा का फ्रेम लगा हुआ है। चलो जी, ये था छोटा सा टूर पूरे रूम का। आई होप सो कि आपको आज का व्लॉग अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो ज़रूर लाइक करेगा मेरे व्लॉग को। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल एक नए व्लॉग के साथ। तो स्टे ट्यून, बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।